बाहर से भी हमने स्पीकर्स वगैरह बुलाए थे, यू नो, फॉर द बेनिफिट ऑफ द इंडस्ट्री. नाउ मे आई रिक्वेस्ट श्री दर्शन मैडम जी टू प्लीज. ओके, सो वी स्टार्ट द इंटरेक्टिव वन. ओके, सो as per the so we'll do the interactive ones. I have a speech from Shri Manish Tata ji. He is there in the audience. Can you please come over and have a some speech on the cotton seed productivity, please. Manish ji, please. Hello. I thank GCCI for giving me this opportunity to share. This may be the first time that a farmer organization has been officially invited to be part of the textile supply chain. So, it's definitely a good and a noble beginning to strengthen the supply chain. We always say value chain, but are we actually into a value chain? Or is it still only a fragile, anytime, dispensable, and at risk supply chain that we are talking about in textiles? So I would like to recite a Sanskrit sloka. Sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kashchit dukh bhag bhavet. ओम शांति शांति शांति. इट क्लियरली मीन्स दैट इफ वी डिजायर हैप्पीनेस वी शुड शेयर हैप्पीनेस, इफ वी डिजायर रिस्पेक्ट वी शुड लर्न टू गिव रिस्पेक्ट, एंड इफ वी रियली डिजायर ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी वी नीड टू एंश्योर द ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ पीपल अराउंड अस, एंड दैट इज व्हाट विल मेक दिस सप्लाई चेन a value chain. I bring only two to three thoughts here in front of you in the limited time given to me. First of all is, how do we actually strengthen this supply chain and convert it into a value chain? The most upfront thing that comes to my mind is productivity. Are we relying now on a raw material which is sustainably grown, definitely available, and at a very small price margin range? We are not in that position right now. 2018, I think GCCI had invited me to a conference in which I was to speak on productivity. Rupalaji was present, Sureshji Prabhu was present, and I had shared my thought that time, in the next 5 years, India may become a cotton importing country. Very many people challenge me, but are we not going on that path? And is the industry really not missing out on the critical aspect of survival of surplus cotton available at a reasonable internationally priced range? If we have that, do we need much more from the government? बहुत ज़्यादा मांगने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी. The first thing that I invite GCCI to put forward is availability of raw material at internationally priced levels or even below. India had that advantage. That is why the growth. 2012, when Shri Narendra Bhai put forward the vibrant Gujarat policy, I was there in that meeting and I could see the vision there. Farm to foreign was not just a sentence, it was a vision. And we all need to come together to realize that vision for our own benefit. Future apna secure ho raha hai. Unhone to vision diya hai. To main thing is productivity badhane ke liye hum sochte hain farmers bahut kuch kar lenge, farmers ye kar lenge, wo kar lenge. But kya an individual farmer ke paas wo taakat hai? Aur kya uski wo ek matra zarurat hai jo industry ki hai? फार्मर को कोई और कोई क्रॉप दे देगा? आज अगर गुजरात में ग्राउंडनट के प्राइसेस बहुत अच्छे हैं, आप किसी फार्मर को फ्री सीड दे दो, कॉटन की क्यों डाले? मार्जिन की वजह है, हम इंडस्ट्री में ऐसे ही चलते हैं. लेकिन वी शुड बी थैंकफुल कि अभी भी 120 लाख हेक्टर्स कॉटन में है इंडिया में. वी आर द फर्स्ट इन द वर्ल्ड इन टर्म्स ऑफ लैंड, 37% लैंड है. लेकिन
अगर प्रोडक्टिविटी में जाएं तो क्या हम फर्स्ट 10 में हैं? नहीं। फर्स्ट 20 में हैं? नहीं। फर्स्ट 30 में हैं? नहीं। फर्स्ट 40 में हैं? सॉरी टू से नहीं, 42nd बिहाइंड युगांडा, बिहाइंड सूडान, बिहाइंड इथियोपिया, बिहाइंड इक्वाडोर, बिहाइंड फिलीपींस, इंडोनेशिया। उधर पर भी कॉटन होता है, आपने सुना है, फिलीपींस और इक्वाडोर में। उससे भी पीछे अगर हम 42 नंबर पे हैं और लैंड में नंबर वन है, तो एक है एसेट, बहुत जबरदस्त एसेट लैंड का है जो कॉटन के अंदर है, और एक है थ्रेड। अगर यही प्रोडक्टिविटी चलती रही और अगर फार्मर में मूव हो गया, मैं फार्मर पर्सपेक्टिव आपको देना चाहता हूं कि हम फार्मर में मूव हो गया, बस हो गया। अब जो 17,000 रुपया पर एकर का कॉस्ट था, 36,000 रुपीज हो गया है। अच्छी खेती करना है तो 50,000 रुपया पर एकर लगता है। तो व्हाई डू आई कंटिन्यूली नीड टू ग्रो कॉटन? जिस दिन बहुत अच्छे प्राइस जिस साल मिलेंगे उसके नेक्स्ट ईयर करूंगा, हर साल क्यों करूं? तो ये ट्रेड को अगर अपॉर्चुनिटी में बदलना है तो वी नीड टू बिल्ड रोबस्ट सप्लाई चेन्स। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक बहुत अच्छा जरिया है। फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, वो एक बहुत अच्छा जरिया है। फार्मर के ऑर्गेनाइज ग्रुप्स बन चुके हैं टोटल इंडिया में, 10,000 से ऊपर FPOs, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जिसमें से 4,200 कॉटन में हैं। तो ऐसी कंपनीज हैं फार्मर्स की, जिसको आप साथ में लेके आपके सप्लाई चेन का पार्ट बना के अपने व्हीकल को वेग मोमेंटम दे सकते हैं। तो ये एक थैंक्स, इसीलिए भी मैंने बोला कि आज के इतने बड़े फोरम में जहाँ पूरे भारत के एसोसिएशन आए हैं, ऑनरेबल मिनिस्टर अपने को हियरिंग दे रहे हैं, वही अपॉर्चुनिटी मुझे बोलने को मिली है। थैंक्स GCCI अगेन। सेकंड इज डिमांड। डिमांड कंटिन्यूसली बढ़ रही है। 100 बिलियन का अगर एक्सपोर्ट अचीव करना है तो कंजम्पशन तो बढ़ाना ही है। मैनमेड में एक स्कोप है, आई एग्री, लेकिन अपना USP क्या है इंडिया का? कितना मैनमेड आप बना सकते हो बना बना के? जब हम 5% 8% शेयर पे हैं, कैन वी गो टू दैट 50% शेयर? चाइना के 85% को बीट कर सकते हैं, कभी कर सकते हैं शायद, लेकिन 20-25-50 साल लग सकते हैं। पर कॉटन में हम ऑलरेडी नंबर वन है, तो कैन वी नॉट रियलाइज दैट एसेट टू बिल्ड द सप्लाई चेन? और ये हम अगर प्रोजेक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन PPP मॉडल यूज करते हैं, जो गवर्नमेंट ने भी इस बजट में फोकस किया है, ELS कॉटन के लिए करिए, जो आप वैल्यू एड के लिए बहुत सारा इम्पोर्ट करते हैं और बहुत सारी फॉरेन करेंसी स्पेंड करते हैं, या अपने क्वालिटी कंपोनेंट के करिए लिए करिए, जो आप ऑस्ट्रेलियन वेस्ट अफ्रीकन कॉटन इम्पोर्ट करते हैं, ओनली क्वालिटी कंपोनेंट के लिए 5-7 सेंट का बहुत सालों तक आप प्रीमियम दे रहे हैं, कैन वी हैव दैट अपॉर्चुनिटी इन इंडिया यूजिंग इंडियन कॉटन एंड यूजिंग द प्लेटफॉर्म ऑफ फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन? तो ये एक थॉट था कि सप्लाई टू डिमांड अगर मैच होगा तो एक ऑर्डर की इकोनॉमी अपनी हो जाएगी, और यही बैलेंस अपने लिए 100 बिलियन की तरफ इंडिया को आगे ले जा सकेगा। सेकेंड थॉट इज के ऑर्गेनिक एनवायरमेंटल बैलेंस, सस्टेनेबिलिटी की हम बात करते हैं, सोशल इकोनॉमिकल एनवायरमेंटल बैलेंस आज वर्ल्ड में बहुत इंपॉर्टेंस है। आज इन्वेस्टर्स भी, आप अगर वर्ल्ड ओवर स्टडी करेंगे तो कॉमन क्रेडिट्स को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, और एनवायरमेंटल कॉन्शियस इंडस्ट्री को लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे इन्वेस्टमेंट मिलता है। तो ये एक सेट नॉर्म हो गया है, बट इंडियन इंडस्ट्री कभी कभी हम ये करते हैं, हम वो करते हैं, उसमें इतना खो जा रही है कि हम बायर की डिमांड को जेन्युइनली और समय की डिमांड को समझ नहीं पा रहे हैं। लास्ट मंथ इंदौर में एक कॉन्फ्रेंस हुई ऑनरेबल मैडम, और वो ऑर्गेनिक कॉटन के ऊपर कॉन्फ्रेंस थी, ऑर्गेनिक कॉटन एंड टेक्सटाइल कॉन्फ्रेंस OCTC 2023। करीबन 62 ब्रांड्स ऑल ओवर द वर्ल्ड से आए थे, और सभी ने पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कमिट किया हुआ है कि 2023 से 2030 के बीच में वो 100% सस्टेनेबल सोर्सिंग में जाएंगे। तो क्या इंडिया के लिए अपॉर्चुनिटी नहीं है? कैन वी मेक सर्टिफिकेशन इंडिया सेंट्रिक? क्या पॉलिसी ऐसी ना हो जिसमें इंडिया का कोई से हो? 52% इंडिया का अभी कंट्रीब्यूशन है ऑर्गेनिक में, और अगर जिस तरह से अभी सर्टिफिकेशन के नॉर्म्स चल रहे हैं और जिस तरह हम थोड़े लेथार्जिक अप्रोच में हैं, ये आगे 2-4 साल में 5% हो सकता है। अगर सीरियसली इस मैटर को नहीं लेते तो इस थ्रेट को अपॉर्चुनिटी में बदलने का एक मौका है। 52% हम ऑलरेडी हैं ऑर्गेनिक में, और इंडिया का अगर सर्टिफिकेशन खुद का नॉर्म्स ग्लोबल नॉर्म्स के अलाइन करके हो जाता है तो आई थिंक ये 52% 75% भी हो सकता है। इंडिया के बिकम द ऑर्गेनिक कैपिटल
of the world. और value added textile में इसका बहुत सारा फायदा होने वाला है. Carbon credits में बहुत सारा फायदा होगा. Investments में बहुत सारा फायदा होगा. The third and last opportunity is that can we have a textile fair, an annual textile fair in India? आज कैंटन देखिए चाइना का, आज यूएसए में देखिए, आज जर्मनी में देखिए, they have their annual fairs. इतने सारे फुटफॉल है. दुबई में तो सिर्फ शॉपिंग में इतना सारा इनकम कर लिया है फेस्टिवल में. कैन वी हैव एन एनुअल फेयर इन इंडिया जो पूरा इंडिया का बेस्ट टेक्सटाइल डिस्प्ले हो, 10-20,000 स्टॉल हो और इंडिया का बेस्ट डिस्प्ले हो वर्ल्ड के लिए और एक एनुअल अफेयर हो जाए तो वर्ल्ड के लिए वो इन्विटेशन हो. एक फिक्स मंथ हो जब एनुअल फेयर इंडिया का टेक्सटाइल फेयर होने वाला है. GCCI in Gujarat can be the first venue for that. और फिर पूरे इंडिया में उसको ले जा सकते. इंडिया में क्या नहीं है? We have culture, we have history, लेकिन do we have the product with the world wants and do we have the timing to deliver when the world wants? तो ये दो तीन points हैं जो मुझे आपको बताने थे. I congratulate all of you जो textiles में हैं. बहुत ही नोबल ट्रेडिशनल इंडस्ट्री तो है ही, लेकिन बहुत ही कॉन्ट्रीब्यूटरी और कोहेसिव इंडस्ट्री है. तो अंत में सिर्फ दो शब्दों से कि सीढ़ियों की जरूरत उन्हें है जिन्हें है छत पे जाना. सीढ़ियों की जरूरत उन्हें है जिन्हें है छत पे जाना. जिनका निशा हो आसमां उन्हें है अपना रास्ता खुद बनाना. थैंक यू. थैंक यू श्री मनीष टाटा जी फॉर योर वर्ड्स प्लीज. May I start the interactive session now? May I invite Shri Ripal Bhai Patel, who is the Vice President of the Spinners Association of Gujarat, Shri Ripal Bhai, and Shri Rahul Bhai, the co-chairman of the Gujarat Task Force, you know, under whose leadership, along with Shri Sonik Bhai, have been able to take this forward. You know, with a great time, energy, and effort has been put by these two gentlemen. I invite them to take it forward and start the interactive session, please. Over to you, Rahul Bhai.